अमेज़न जंगल में पाए जाने वाले 3 सबसे खतरनाक जानवर जो पल भर में किसी की भी जान ले सकते हैं। नंबर 1, ग्रीन एनाकोंडा। ग्रीन एनाकोंडा पानी में जितना खतरनाक है उससे कई गुना ज्यादा पानी के बाहर खतरनाक है। इसकी लंबाई 25 फीट से ज्यादा होती है और इसका वजन 500 पाउंड से ज्यादा होता है। ग्रीन एनाकोंडा भारी से भारी जानवर को मारने की क्षमता रखता है। नंबर 2, पिराना। दरअसल अमेज़न जंगल में पाई जाने वाली ये पिराना मछली सबसे खतरनाक होती है। इनके जबड़े इतने मजबूत होते हैं कि किसी इंसान के हाथ को 8 से 10 सेकंड में चबा सकते हैं। इसके जबड़े को हड्डी को आदिवासी लोग हथियार बनाते हैं। नंबर 3, बुलेट एंड। दरअसल बुलेट एंड को अमेज़न का सबसे खतरनाक जानवर माना जाता है। छोटी सी चींटी को काटने से बुलेट लगने से ज्यादा दर्द होता है। इसलिए प्लीज इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।